देश भर में भीषण गर्मी का कहर जारी है, जिसकी वजह से कई राज्यों में रेड और ऑरेंज अलर्ट जारी किए गए। वहीं मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार कुछ राज्यों में तपती गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के कई जिलों में बारिश, तेज हवाएं और ओलावृष्टि की संभावना है, जिसके लिए मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं पीएम मोदी ने देशवासियों से गर्मी से बचाव के लिए विशेष सावधानी बरतने और बच्चों व बुजुर्गों के स्वास्थ्य का ध्यान रखने की अपील की है।